बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वेदर लवर्स। पंजाब में मानसून हवाओं और मगरबी हवाओं के सबब नए शुरू होने वाले बारिशों के सिलसिले के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट पेश खिदमत है। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल से बाखबर रहने के लिए वेदर लवर्स बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक सुबह पंजाब में जुम्मा 1 अक्टूबर से 4 अक्टूबर के दौरान गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी की तवक्को है। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों मुल्तान, बहावलपुर, भावलनगर, लिया, रहीम यार खान और सादकाबाद के इलाकों में समंदरी तूफ़ान गुलाब के ज़ेर असर आने वाले 2 दिनों के दौरान कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। वेदर लवर्स 1 अक्टूबर से 4 अक्टूबर के दौरान पंजाब के जिन शहरों और इलाकों में बारिश का इम्कान है, तफसीलात कुछ इस तरह से हैं। लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पोठवार, अटक, झेलम, चकवाल, मियांवाली, टेक्सला, वाह कैंट, पिंड दादन खान, लावा, सरगोदा, खुशाब, जोहराबाद, सियालकोट, नारोवाल, शक्करगढ़, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी भाउद्दीन, हाफसाबाद, शेखुपुरा, मुरीद के, कसूर, फैसलाबाद, छंग, चनियोट, 18 हज़ारी, टोबा टेक सिंह, ओकाड़ा, पाकपतन, साहिवाल, भक्कर, लिया, रेनाला खुर्द समेत पंजाब के ज़्यादातर बालाई, वस्ती और बाज़ मशरकी इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं, आंधी के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर शदीद और मूसलाधार बारिश, यालाबारी भी हो सकती है। बारिश की कुल मिकदार मुख्तलिफ इलाकों में 50 से 100 मिलीमीटर के आसपास रहने का इम्कान है। इस दौरान जनूबी पंजाब के इलाकों बहावलनगर, मेलसी, विहाड़ी, बोरेवाला, मियाँ चन्नू, मुल्तान, खानेवाल, मुजफ्फरगढ़ और डेरा गाजी खान समेत जनूबी पंजाब में भी कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं, आंधी के साथ बारिश का इम्कान है। ताहम बारिश का असल फोकस और ज़ोर पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों पर होगा, जहाँ पर ज़्यादा अच्छी और मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। ताहम जनूबी पंजाब के इलाकों में आने वाले 2 रोज़ जुमेरात और जुमा के दौरान कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश के अच्छे इम्कानात मौजूद हैं।